नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। आप देख सकते हैं हमारे पास है हीरो होंडा ग्लैमर की बाइक। इस बाइक का जो इंजन है दोस्तों वो ख़राब हो गया है। जैसे कि जब हम बाइक को स्टार्ट करते हैं तो इसमें से बहुत ज़्यादा साउंड सुनने को मिलता है, जो हीरो होंडा ग्लैमर का इंजन है। तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे, अगर आप इंजन फिटिंग करना चाहते हैं ग्लैमर सुपर स्प्लेंडर का, तो हम आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे दोस्तों, वहाँ पे से जाके आप दे सकते हैं इंजन की फिटिंग कैसे करें। तो अभी हम इस बाइक का जो इंजन है दोस्तों उसको हम आपको दिखाएंगे, जैसे कि क्रैंक ओपन करके क्या क्या पार्ट्स हम इसमें चेंज करेंगे। तो हम आपको शॉर्ट में समझाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हमने इंजन की वीडियो अपलोड कर रखा है सुपर स्प्लेंडर ग्लैमर का इंजन। अगर आप फिटिंग करना चाहते हैं तो वहाँ से जाके देख सकते हैं और इंजन फिटिंग कर सकते हैं। तो हमने एक एक इन्फॉर्मेशन उसमें दे रखा है दोस्तों, जो हमने इंजन फिटिंग कर रखा है। तो इसमें हम आपको क्रैंक वगैरह मेन इन्फॉर्मेशन देंगे, जैसे कि गियर की फिटिंग कैसे करें और क्या क्या पार्ट्स आपको चेक करना पड़ता है, सफाई कैसे करनी पड़ती है। इस वीडियो में हम आपको देने की कोशिश करेंगे। तो फटाफट हम बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं, इसके बाद हम इसका इंजन ओपन करते हैं। इसमें आप साउंड सुन सकते हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा साउंड सुनने को मिल रही है। जब हमने बाइक को स्टार्ट किया तो साउंड सुन सकते हैं इसमें कितनी ज़्यादा साउंड आ रही है इस बाइक से। तो अगर आपके बाइक का इस तरीके से साउंड आए दोस्तों, तो आपको इसका क्रैंक वगैरह रिपेयर करवाना पड़ता है। तो अभी आप जो साउंड सुन रहे हैं ये है क्रैंक की साउंड। तो साउंड सुन सकते हैं दोस्तों, साउंड किस तरीके से आ रही है। जैसे कि इसमें जो क्रैंक है, क्रैंक की साउंड है, और इसका जो टाइमिंग चैन पिस्टन वगैरह है दोस्तों उसको हम चेंज करेंगे। तो इसमें हमने चेक कर लिया है इसका इंजन ऑयल इसके अंदर बहुत ज़्यादा कम है। तो आप इसका साउंड सुन लें, इसके बाद हम इसका इंजन ओपन करते हैं। तो दोस्तों आपने साउंड सुन लिया, इस ग्लैमर बाइक का बहुत ज़्यादा साउंड सुनने को मिल रहा है। जब हमने बाइक को स्टार्ट किया तो इसका जो साउंड है दोस्तों वो है क्रैंक का। तो क्रैंक ओपन करने के लिए इसका इंजन को हम डाउन कर लेंगे, डाउन करके हम डिसेबल कर लेंगे। डिसेबल करके हम आपको इसका क्रैंक चेक कराते हैं, इसमें कितने ज़्यादा साउंड आ रही है। इसको फटाफट हम रिपेयर करके कंप्लीट करते हैं। आप देख सकते हैं हमने इसका इंजन डिसेबल कर दिया है दोस्तों। इसका जो क्रैंक है, क्रैंक हमने बाहर को निकाल लिया है। पहले आपने सुना था जब हम बाइक को स्टार्ट करते थे तो इसमें से बहुत ज़्यादा क्रैंक साउंड आती थी। तो इसमें क्रैंक साउंड हम आपको सुना देते हैं। तो दोस्तों ये जो साउंड आ रही है क्रैंक से, क्रैंक आपको कुछ इस तरीके से चेक करना है। कनेक्टिक रोड के ऊपर शर्ट लगाएंगे तो इसमें से साउंड आएगी। ये जो साउंड आएगी दोस्तों ये होता है कनेक्टिक रोड की साउंड। इसका जो पिन बेरिंग और कनेक्टिक रोड है इसको हम पूरा सेट चेंज कराएंगे ग्लैमर बाइक का। तो हम आपको बताना चाहेंगे, इस बाइक में दोस्तों इंजन ऑयल में पानी चला गया था तो इसमें पेस्ट बन गया है। तो सबसे पहले हम किट दिखा देते हैं। किट में हम न्यू पिस्टन बोर कराएंगे। इसका जो रिंग वगैरह है इसको हम पूरा सेट चेंज करेंगे। तो इसमें देख सकते हैं पानी का पेस्ट बन गया हुआ है दोस्तों, इंजन ऑयल और पानी मिक्स हो गया। तो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है, जैसे कि आपके बाइक में पानी चला जाता है तो पेस्ट बन जाता है दोस्तों इंजन ऑयल और पानी का। तो इसमें जो बेरिंग वगैरह है इसको हम चेंज करेंगे, मेन बेरिंग चेंज करेंगे, क्रैंक वर्क कराएंगे, पिस्टन बोर कराएंगे, सारा काम कंप्लीट कर लेते हैं। इसके बाद हम आपको इंजन दिखाते हैं कैसे फिटिंग। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो इंजन का वर्क है उसको हमने करा के कंप्लीट कर दिया है, और उसके जितने इंजन के पार्ट्स थे उसको हमने अच्छे तरीके से क्लीनिंग कर ली है। इंजन हमारा फिटिंग के लिए रेडी है। तो हम आपको दिखाएंगे इसमें क्या क्या वर्क कर रहे हैं। जैसे कि आपको दिखाया था पहले इसमें क्रैंक की साउंड आती थी, तो हमने पूरा कनेक्टिक रोड सेट चेंज करा दिया है दोस्तों। आप क्रैंक देख सकते हैं, इसका जो मेन बेरिंग है, मेन बेरिंग को भी हमने चेंज किया, क्योंकि पहले आपने देखा था इसमें पानी घुस गया था इंजन में दोस्तों, और पानी और ऑयल का पेस्ट बन गया था। तो अच्छी तरीके से क्लीनिंग कर लेने के बाद दोस्तों जो क्रैंक है आप देख रहे हैं, इसका हमने क्रैंक रोड सेट पूरा चेंज कराया। इसकी कनेक्टिक रोड पिन बेरिंग को कंप्लीट सेट चेंज करा दिया। इसकी जो मेन बेरिंग है, मेन बेरिंग को भी हम चेंज करेंगे। तो हमारा जो क्रैंक है, क्रैंक कंप्लीट है, वर्क करा के फिटिंग के लिए रेडी है। तो अभी हम आपको हेड इसका चेक करा देते हैं। ये है हेड असेंबली। तो हेड असेंबली में जैसे कि आपको क्या क्या चेंज करना पड़ता है, जैसे कि आप हेड वर्क कराते हैं, आपके बाइक में
किक प्रेशर गायब हो जाता है। तो ये होता है दोस्तों हेड की वाल्व की प्रॉब्लम। तो इसका जो वाल्व है उसको हमने चेंज कर दिया, वाल्व सील चेंज कर दिया, वाल्व को अच्छी तरीके से ग्राइंड कराया। और जैसे कि आप हेड ओपन कराते हैं तो आपको केम और रॉकर भी चेक कराना पड़ता है, जैसे कि बेरिंग चेक करनी पड़ती है। तो हमने सारा कुछ कंप्लीट कर लिया है हेड असेंबली का। अब हम आपको दिखाते हैं न्यू पिस्टन बोर करा दिया दोस्तों। जैसे कि पहले आपने देखा था इसका जो पिस्टन था, पिस्टन भी हमने चेंज किया, क्योंकि इसके जो इंजन है, इंजन में पानी घुसने की वजह से दोस्तों इसका जो पेस्ट है काफ़ी ज़्यादा बन गया था और इसमें इंजन ऑयल भी बहुत कम निकला था। इस करके हमने इसका जो पिस्टन है इसको न्यू चेंज किया। देख सकते हैं इसका जो पिस्टन है आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है ग्लैमर बाइक का। तो कंप्लीट है हमारा पिस्टन किट। अब हम आपको गियर दिखा देते हैं। गियर इसका जो होता है दोस्तों लॉक्ड होता है। इसका जो वार्सल होता है, वार्सल को जब तक हम निकालते नहीं तब तक अपने आप निकलती नहीं है। तो देख सकते हैं एक आउटपिन शाफ्ट है और एक इनपुट शाफ्ट। तो ये जो है मेरे हाथ में, ये आप देख रहे हैं, ये है इनपुट शाफ्ट। इसमें जितने गियर लगे हुए दोस्तों सारे इंस्टॉल हैं। तो जैसे कि आप गियर को बाहर निकालते हैं सुपर स्प्लेंडर या ग्लैमर का, तो इसको जब हम तक वार्सल निकालेंगे नहीं तब तक बाहर को नहीं आएगा। अभी हम दिखा देते हैं आपको इसका जो क्रैंक का मेन बेरिंग है, जिसको हम रोलर बेरिंग बोल सकते हैं। देख सकते हैं इस बेरिंग को हम चेंज कर रहे हैं दोस्तों। तो हमारे पास है हीरो का जेन्युइन बेरिंग है। देख सकते हैं इस बेरिंग को हम इस चैम्बर में बैठाएंगे तो जो पुरानी बेरिंग है उसको निकालेंगे। इसके बाद हम इसकी फिटिंग करेंगे। तो इसमें हम बेरिंग की फिटिंग कर लेते हैं दोस्तों। जो वर्क है हमने करा दिया है, फिटिंग के लिए रेडी है। तो इसकी टाइमिंग चेन भी हम चेंज करेंगे। तो देख सकते हैं हमारे पास रोलन की टाइमिंग चेन है दोस्तों, उसको हम फिटिंग करेंगे। और इसके चैम्बर देख सकते हैं, चैम्बर को हमने अच्छी तरीके से क्लीनिंग कर लिया है। अब इसकी जो बेरिंग है रोलर बेरिंग, इसको हम चेंज कर लेंगे। तो फटाफट हम बेरिंग को निकालते हैं। तो जैसे कि आप इंजन फिटिंग करना चाहते हैं हीरो होंडा ग्लैमर सुपर स्प्लेंडर का, तो हम आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहां से जाके आप देख सकते हैं इंजन फिटिंग कैसे करें। तो इसमें हम जो मेन इन्फॉर्मेशन होगी दोस्तों वो हम आपको दे देंगे। तो अभी हम फटाफट बेरिंग को चेंज कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हमने जो रोलर बेरिंग है दोस्तों चैम्बर में फिटिंग कर दिया। फिटिंग कर लेने के बाद हमारा बेरिंग बैठ गया है। अब इसके ऊपर से बुश लगाएंगे। देख सकते हैं ये है बेरिंग बुश। जब आप फिटिंग करते हैं चैम्बर को तो आपको बुश इस तरीके से लगाना है। तो जब आप इंजन फिटिंग करते हैं दोस्तों तो आपको बेरिंग का ध्यान देना पड़ता है। सारी बेरिंग फ्री होनी चाहिए, जैसे कि गियर बॉक्स बेरिंग फ्री होनी चाहिए। और जब आप फिटिंग करते हैं तो अच्छी तरीके से ऑयलिंग कर लें। ऑयलिंग करने के बाद आप फिटिंग करें बेरिंग को। तो देख सकते हैं जो हमारे पास चैम्बर है इसके बेरिंग हमने चेंज कर दिया, मेन बेरिंग क्रैंक का। और जिसके गियर वगैरह के बेरिंग है दोस्तों वो ठीक है, उसको हमने ऑयलिंग कर लिया है। अब हम फिटिंग कर लेते हैं गियर बॉक्स। गियर बॉक्स फिटिंग करके हम आपको दिखाते हैं। आप देख सकते हैं हमने क्रैंक, गियर असेंबली और किक शाफ्ट, इसका जितने पार्ट्स थे उसको हमने लगा के कंप्लीट कर दिया दोस्तों। इसका जो मेन चैम्बर है फिटिंग के लिए रेडी है। उससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे, जैसे कि आप मेन चैम्बर फिटिंग करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले सफाई का ध्यान देना पड़ेगा दोस्तों। अच्छी तरीके से पैकिंग वगैरह साफ कर लें, इसके बाद आप मेन चैम्बर में पैकिंग लगा के फिटिंग करें। तो हमने सफाई कंप्लीट कर ली है। अब इसमें हम पैकिंग लगाएंगे। पैकिंग लगा के हम चैम्बर को फिटिंग कर देंगे। तो जैसे कि हमने आपको बताया, हमने यूट्यूब पे वीडियो डाल रखा है ग्लैमर का इंजन फिटिंग कैसे करें, तो वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। तो इसको हम करेंगे टाइम लैप्स। इस वीडियो को हम टाइम लैप्स में बनाएंगे दोस्तों। और फटाफट हम इंजन को कंप्लीट कर लेते हैं। स्टार्ट करके हम आपको साउंड सुनाते हैं। तो करते हैं वीडियो को टाइम लैप्स।
देख सकते हैं हमने ग्लैमर का इंजन फिटिंग करके कंप्लीट कर दिया दोस्तों। फिटिंग कर लेने के बाद इसकी जो टाइमिंग वगैरह है देख सकते हैं हमने मिला दी हुई है। मिलाने के बाद अब हम इसका जो टाइमिंग कवर है इसको लगा के कंप्लीट करेंगे। कंप्लीट करके ये जो इंजन है दोस्तों हम ग्लैमर बाइक में फिटिंग कर लेंगे। तो मैं आपको ग्लैमर बाइक दिखा देता हूँ। देख सकते हैं ये है हमारे पास हीरो होंडा ग्लैमर का जो हमने इंजन ओपन कर रखा है दोस्तों। तो इस पे हम इंजन फिटिंग से पहले इसको हम फुल वॉश करेंगे। जैसे कि जहाँ पे हमारा इंजन इंस्टॉल होगा वहाँ पे देख सकते हैं आप बहुत ज़्यादा मिट्टी लगी हुई है। तो पहले हम इसकी क्लीनिंग करेंगे इस ग्लैमर की। इसके बाद हम आपको कंप्लीट करके दिखाते हैं ग्लैमर बाइक को। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने जो ग्लैमर बाइक है इसमें हमने इंजन फिटिंग कर दिया और इसमें इंजन ऑयल वगैरह डाल के कंप्लीट कर दिया है बाइक को। तो बाइक स्टार्ट होने के लिए रेडी है। तो हम कर लेंगे बाइक को स्टार्ट और इसका साउंड सुनाएंगे। पहले आपने सुना था इसमें बहुत ज़्यादा साउंड आ रही थी इस बाइक में क्रैंक की। तो अब इसका साउंड जो है बंद हो चुका है, सुन सकते हैं आप। तो दोस्तों इसका साउंड आप इंजन का सुन सकते हैं ग्लैमर बाइक का। इसका जो साउंड है बहुत ही अच्छी सुनने को मिल रही है दोस्तों। पहले आपने सुना था इस बाइक से जो इंजन साउंड है बहुत ज़्यादा आ रही थी। अब इसका जो क्रैंक का साउंड है बिल्कुल साइलेंट हो चुका है। जो कि हमने इसमें क्रैंक रॉड सेट चेंज किया, पिस्टन, वाल, टाइमिंग चेन, क्लच प्लेट, इंजन ऑयल, पैकिंग किट हमने चेंज कर दिया और जो इंजन है दोस्तों रेडी है कंप्लीट हो गए। तो आपने देखा इस वीडियो में हमने आपको इंजन की इन्फॉर्मेशन दी है दोस्तों। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।